وفازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بارے دیگر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. پڑھتی ہیں خطبہ شام میں خواہر حسین کی, پڑھتی ہے خطبہ شام میں خواہر حسین کی, ہر شے سے ہے بلند صدا شور و شین کی, صورت نہیں کوئی جو غریبوں کے چین کی, روتی ہے روح فاتح بدر و حنین کی, آدھا تو بیٹھے کرسیوں پر شاد ہوتے تھے, سر کو جھکائے عابد ناشاد روتے ہیں, سر کو جھکائے عابد ناشاد روتے ہیں, بیٹھا ہے تخت زر پر یزید زبوں خسال, رکھا ہے زیر تخت سرے شاہ بے مثال, پہنے کھڑا ہے بیڑیاں مشکل کشا کلال, زینب کھڑی ہے چہرے پہ بکھرائے سر کے بال, کبرا کی اور سکینہ کی حالت تباہ ہے, آنسو روا ہے باپ کے سر پر نگاہ ہے, اب یوں بیان کرتا ہے راوی نیک نام, زینب سے یوں یزید لعینے کیا کلام, کیوں دیکھتا میرے اوج کو اے خواہر امام, کیوں دیکھا میرے اوج کو اے خواہر امام, بھائی کو تیرے قتل کیا میں نے تشنا کام, ہوتا نگر تباہ جناب بطول کا, بیعت جو میری کرتا نواسا رسول کا, بیعت جو میری کرتا نواسا رسول کا, یہ سن کے کانپنے لگی زینب جگر کا باپ, چہرے سے اپنے بال ہٹا کر دیا جواب, کیا بک رہا ہے ہوش میں آخان ماں خراب, گردے سے چاند کے کہیں مٹتی ہے آب تاب, ہوتا نہ وعدہ گئے خلف بوت راب کا, سر کاٹتا تو سبت رسالت ماب کا, سن او یزید او پسر ہند و بد خسال, تو ہم سری کرے میرے بھائی کی کیا مجال, تو دشمن خدا تو وہ شیدائے ذوالجلال, کافر کا تو پسر تو وہ شاہ نجف کا لال, ہوتا نہ پاس دین شہ مشرقین کو, کر سکتا تھا قتل تو میرے
भाई हुसैन को। तू क्या है ओ लई तेरा तख्तो ताज क्या, भाई को मेरे हक ने किया शाहे दूसरा। मंजूर था यही मेरे खालिक को बेहया, गर्दन कटे हुसैन की जैनब हो बेरदा। इतरत भी हो असीर शह दिल मलोल की, तब बख्शी जाए हश्र में उम्मत रसूल की। तब बख्शी जाए हश्र में उम्मत रसूल की। खालिक ने किसके जद को किया खत्मे अंबिया, बाबा को किसने साकिए कौसर लकब दिया। मादर है किसकी फातिमा सी अशरफ उन्निसा, कुछ शर्म कर ओ बानिए बिदअत पे खुदा। जिसको शरफ मिले है ये रब्बे मजीद से, बैत करे वो फासिके फाजर यजीद से। बैत जो तेरी करते भी सुल्ताने करबला, दीने रसूल का कहीं मिलता ना फिर निशा। पढ़ता न कोई कलमा तौहीद बदगुमा, इस दीन के लिए मेरे भाई ने दी है जा। जो कुछ था पास राहे खुदा ने लुटा दिया, भाई ने मेरे दीन खुदा को जिला दिया। भाई ने मेरे दीन खुदा को जिला दिया। पढ़ती है खुतबा शाम में ख्वाहर हुसैन की। सलवात मोहम्मद वाले मोहम्मद बाबा से बंदन सलवात हजरात। जरा मेंबर के करीब तशरीफ ले आए। और अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ खतीब खुश बयां अल्लामा असद यावर साहब से कि रौनक अफरोज मेंबर हूँ। बावाज़ बुलंद सलावात। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين معصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم
وغاسبي بھی حقوق مجمعین من یومنا هذا الى قیام یوم الدین اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقول الحق بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات أنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط صلوات بھیج دے محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران ایمانی و اسلامی معزز قابل قدر اور واجب الاحترام سامعین محترم, سورۃ الحدید کی اس آیت مبارکہ میں خلاق کائنات یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ بے شک ہم نے رسولوں کو بھیجا معجزات کے ساتھ, ان پر نازل کیا کتاب کو اور میزان کو, لیقوم الناس بالقسط, تاکہ وہ انسانوں کے درمیان عدل کا قیام کر سکے. سلسلہ بیان آپ حضرات کی پاکیزہ سماعتوں میں ہوگا. بہت سارے لوگ کل کی مجلس میں بھی تھے کہ جو میں نے گزارش یہ کی تھی کہ اس مرتبہ اس خمسہ مجالس کے لیے جو موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے وہ ہے اسلام اور امن عالم. اسی مناسبت سے اس آئے مبارکہ کو سرنامہ کلام کے طور پر ہدیہ سماعت کیا گیا, اس لیے کہ رسول اللہ جن کا یہ دین ہے, جو اللہ کے پیغمبر بنا کے بھیجے گئے تھے, رسول بنا کے بھیجے گئے تھے, جنہوں نے ہمارے سپرد دین کیا ہے, اس میں قانون کی جو کتاب ہے اس کا نام قرآن ہے. اور قرآن رسولوں کے بھیجنے کا جو مقصد ہے وہ آیت میں بیان کر رہا ہے کہ دیکھو ہم نے رسولوں کو جو بھیجا اس کی ایک تو یہ صفت جان لو تم کہ وہ خالی ہاتھ نہیں آیا ہے, ہم نے ان پر کچھ چیزیں نازل کی ہیں, ان میں ایک کا ذکر ہے کتاب اللہ, اللہ کی کتاب, والمیزان, اور ہم نے ان پر میزان نازل کیا. اب میزان کے ترجمے کے سلسلے میں باتیں ہوں گی, مگر بہرحال میزان کا ایک ترجمہ ترازو بھی ہوتا ہے, جس پر کوئی چیز آپ ویٹ کریں, وزن کریں, وہ ایک ترازو. تو ترازو بھی نازل کیا, اور لیقوم الناس بالقسط, مقصد یہ ہے کہ وہ قیام عدل کر سکے, دنیا میں امن و امان قائم کر سکے. ایک صلوات پڑھ دے محمد اللہ علیہ وسلم. گزارشات جو کی جا رہی ہیں ان کا ایک مقصد یہ ہے کہ کل امت مسلمہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پڑھنے والے ہیں, وہ سب بفیض امام حسین, آزاداری امام حسین کے سہارے یہ پیغام جان لیں کہ دنیا میں عدل و انصاف اگر قائم ہونا ہے اور دنیا میں اگر ظلم کا خاتمہ ہونا ہے تو اس کے لیے وہ ذریعہ ہے آزاداری, جس کے ذریعے پیغام بھی پہنچتا ہے اور مظلومیت سے آدمی قریب ہوتا ہے. اور جب جب آدمی مظلوم کا چاہنے والا ہوگا تو ظلم اس سے دور ہوگا, اس لیے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ مظلوم والا ظالم بھی ہو جائے. یہ اس کا مقصد ہے. کوئی غلط انٹرپریشن ہو گیا یا کوئی غلطی فہمی ہم سے ہو گئی, دیکھیں غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے, ایسی بات نہیں ہے, اس لیے کہ ہم اور آپ معصوم نہیں ہیں, کبھی کوئی چوک, کوئی خطا, کوئی نسیان کچھ ہو جائے, کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں غلطی کر لینا جہالت نہیں ہے, غلطیوں پر ڈٹے رہنا جہالت ہے. چوک, غلطی, خطا کچھ ہو گئی, کوئی بات ہو گئی, لیکن اس پر ڈٹے ہوئے ہیں. اب وہی میں ممبر سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ ہم سے بھی کبھی ایسا ہو سکتا ہے کچھ جملہ ایسا نکل گیا, حالانکہ ایسے نکلتا ہوتا نہیں ہے, لیکن ایک بات کہہ رہا ہوں کہ کبھی کچھ جملہ ایسا نکل گیا کہ جو کنٹروورسیل ہو گیا, فوراً اس کی تردید کر دیجئے, اس پر ضد میں آ کے امت کو بلاؤ پہ مار دینا, یہ جہالت ہے. تو میں پوری دنیا سے, مسلمانوں سے, میں نے کل کا وعدہ پھر میں دہرا دوں کہ اس مجلس میں جو پوری سیریز کی مجلس پڑھوں گا اس میں 99%
वो रवायतें पढ़ूंगा जो मुत्तफिक बैन अल फरीकैन है, यानी उसमें कोई कंट्रोवर्सी नहीं है कि ये शिया के यहाँ है या सुन्नी के यहाँ नहीं है, नहीं, अहले सुन्नत वल जमात के जो लोग भाई हमारे उनके पास भी है और हमारे यहाँ भी, वो रवायतें पढ़ने की 90% ये कोशिश करूंगा। इसलिए कि मैं मिंबर से जो पैगाम अमन देना चाह रहा हूं वो ये कि कुछ गलती हमसे लगता है कि शुरू में हो गई, इब्तदाई तौर पर कोई बात नहीं है, गलती हो सकती है, लेकिन उस गलती पर डटे रहना ये खताए अजीम है। ऐसा तो नहीं होता कि इस्लाम को अल्लाह ने इस्मत मुतलका के साये में दिखाया था, हमने मुलुकियत के आईने में देख लिया, कुछ ऐसा हो सकता है हुआ हो। इस्लाम मासूम को मॉडल बनाना चाहता है, हमने फातिहीन को मॉडल बनाया, इन्होंने मुल्कों को फतह किया और इन्होंने ये किया वो किया, क्या नाम दिया गया कि भाई इन्होंने तो एक एक दिन में नौ नौ शहर फतह किए। तो इस्लाम शहर फतह करने नहीं आया था, इस्लाम दिलों को फतह करने आया था। अगर वही दीन अगर मासूम के दस्तरस में रहने देते आप तो आज पूरी दुनिया ला इलाहा इल्ला मुहम्मद रसूलुल्लाह के साये में होती। 4, 6, 10, 20 मुल्क फतह कर लेना ये तो बिल्कुल वैसे ही है कि बहुत सारे हजरत यहाँ हैं वो डॉक्टर भी होंगे, ये डॉक्टर जो सर्जरी करते हैं उनके लिए जो नश्तर होते हैं वो अलग होते हैं, वो लौकी काटने वाली चाकू से ऑपरेशन नहीं होता। आप मुस्कुरा रहे हैं मगर मैं सही पढ़ रहा हूं, उसके प्रोसेस अलग है। लेकिन यहां किसी मजहब में यह भी हराम नहीं है कि जिस नश्तर से ऑपरेशन किया जाए उससे लौकी ना काटी जाए। तो अगर किसी ने लौकी काट ली और सब्जियों को छील लिया तो आप पूरी दुनिया में जाकर प्रोपेगेंडा करेगा, अमेरिका के बहुत बड़े अस्पताल के एक सर्जन के असलहे से मैंने लौकी काट ली है, तो ये कोई कमाल नहीं है। इसलिए कि आपने इसका मिस यूज किया है, इसका यूज वहां होना था, आपने गलती से यूज किया। या अगर किसी के हाथ में बंदूक दे दिया जाए और वो फख्र करेगा मैंने चंद चिड़िया मार लिए, मेरे भाई बंदूक का इस्तेमाल चिड़िया मारने के लिए नहीं है। तो बिल्कुल वैसे ही है कि इस्लाम का फलसफा कायनात पर हुकूमत करना था, 10-20 ममलिकत पर हुकूमत करके आपने फतह में नाम लिखवा लिया, ये मिस यूज हुआ है, यूज नहीं हुआ। मैं प्यार से क्या बातें कहना चाह रहा हूं, अगर आप तक पहुंचा सका तो ये हमारी खिताबत, अब ना पहुंचा सका तो हमारी कमी। आपकी जौक समात को तोड़े वो तो बिल्कुल टेस्ट किया हुआ और पहचाना हुआ, मौला आपको सलामत रखे। जरा मिलकर सलामत पढ़ दीजिए मोहम्मद। अच्छा, और ये जो गुफ्तगू कर रहा हूँ उसके लिए कल भी मैंने कहा था, फिर मैंने कहा उसको आज दोहरा दूं कि इसलिए नहीं है कि मैंने कोई अंदाज़े खिताबत बदला है, वो सब खिताबत का अंदाज वही है, मगर ये कि मजलिस इबादत है और इबादत के तकाजे ये है कि इसमें चेंजिंग चाहिए। तो अगर इबादत के बाद भी हम बदल ना पाए तो इसका मतलब यह है कि इबादत का कोई फायदा हमको मिल नहीं रहा है, हमारे पास कोई इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं, कोई जरिया नहीं, तो पूरी दुनिया में हम इसी से तो आवाज पहुंचा सकते हैं। और अब तो कोई ये भी नहीं कह सकता कि हुसैन हमारे घर में नहीं आए, अल्लाह सलामत रखे, इंटरनेट को हर घर घर में नबी का नवासा पहुंच गया, अब खाली तौफीक की देर है। और थोड़ा सा इंटरनेट से कुछ नुकसान हुए हैं, वो भी आपको नहीं हुए, कौन को नहीं हुआ, अगर थोड़ा सा नुकसान हुआ है तो हमको हुआ है। ये बारिश हो रही है, आज जरा मोहलत नहीं मिली, वो हुआ हम घर बैठ के सुन ले, ऑनलाइन सुन ले, तो ऑनलाइन के अगर कुछ नुकसान हुए हैं तो वो जाकिरीन को हुए हैं, आवाम को नहीं हुए। लेकिन एक बात मैं कह दूं, इसलिए कि दरमियान में गुफ्तगू कर रहा हूं कि ऑनलाइन का मैं दुश्मन नहीं हूं भाई, देखिए ऑनलाइन ने बड़े काम किए हैं, खिदमत है, ये सही बात है, हर घर घर में हुसैन पहुंच गए और हर घर घर में हक पहुंच गया, ऑनलाइन आप जरूर देखें। लेकिन एक बात समझ लें कि ऑनलाइन इसलिए नहीं है कि आप इमाम बारगाह में ना आए और घर देखें, ये समझ ले। इसलिए कि ऑनलाइन जो मजलिस आप सुनते हैं उसका अंदाज हमको मालूम है, बात भी कर रहे हैं, मजलिस भी सुन रहे हैं, चाय भी पी रहे हैं, मजलिस भी सुन रहे हैं। कोई जरूरी नहीं कि उसमें अगर मसायब पढ़े जाए तो गिरिया भी होता है, हमने सब देखे हैं, उसमें अगर सलावात पढ़ी जा रही तो उसमें सलावात। अगर ऑनलाइन से आप सब कुछ हासिल कर ले मगर वो जो अगर इमाम बारगाह में आपके नहीं सुनी, उसमें बड़ा फर्क ये रहेगा कि ऑनलाइन से सब कुछ तो आपको मिल जाएगा मगर वो बज़्मे मासूम कहां से मिलेगा, वो फातिमा जहरा कहां मिलेंगी जो अज़ा खाने में आती है। तो ऑनलाइन के फायदे हमारे लिए क्या है, वो ये है कि हम मजलिस सुने और अगर कोई बात ऐसी हुई कि जिसको और हमको सुनना है और जानना है तो फिर से जाके रिवाइज कर ले और उसको सुन ले ताकि नक्श हो जाए, ये आसासा हमारे यहां मौजूद रह जाए, ये उसका फायदा है। तो ये दुनिया में
हुसैन हुसैन के जरिए ही अमन कायम होना है। इसलिए कि रसूल के आने का मकसद ये था कि वो दुनिया में अमन कायम करे। और हम हैं मुसलमान, हम कलमा पढ़ते हैं रसूलुल्लाह का, तो रसूलुल्लाह के आने का मकसद तो बतवज्जो चाह रहा हूं ये था कि लेकुमुन्नास बिलकिस्त, ताकि वो लोगों के दरमियान अदल कायम करे। तो फिर ये भेड़िए हमारे यहां कैसे पैदा हो गए, ये खूंखार लोग क्यों पैदा हो गए कि भाई भाई का गोश्त नोचे ले रहा है, और दरिंदगी ये आ गई कि मुसलमान कहला रहे हैं और उसके बाद खुरेजी। इस्लाम में तो खुरेजी की कोई साइकोलॉजी नहीं है, इस्लाम में कोई मैं क्या बताऊं एक पैगाम आप नहीं दिखा सकते जिसमें इस्लाम बेगुनाह को कत्ल करने का हुक्म देता हो। रहमतुल आलमीन के साये में जो दीन आया हो उस दीन के नाम पर, कयाम शरीयत के नाम पर अगर बदअमनी फैलाई जा रही है तो यह समझ लीजिए कि इस्तेमाल हमने किया है नाम मोहम्मद को, मादिल बनाया है खाइन लोगों को। आप मुतवज्जे हैं, हमने फॉलो किसी और लोगों किया, नाम हमारे पास मोहम्मद का है, जिसके लिए मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि वो लोग जो कानून शरीयत के नफाज चाह रहे हैं वो ये कहते हैं कि हम फला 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 दौर को अप्लाई करेंगे, तो जरा एक कदम आगे बढ़ जाइए रसूलुल्लाह के दौर से, शुरू कर दीजिए कानून शरीयत। मगर मजबूरी है कि रसूलुल्लाह के दौर की बात इसलिए नहीं करेंगे कि जब दौरे रसूल तक जाएंगे तो मुतालबा होगा किरदार का, और हम किरदार पैदा नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, उसके लिए एक जुमला सिर्फ सुनने से नहीं समझने से ताल्लुक रखता है, इसलिए कि मुस्तकबिल को तो ठीक किया भी जा सकता है, पास्ट का ठीक होना बड़ा दुश्वार होता है। हमने जो फातिहीन के, और नतीजा यह है कि वो जो मैंने दो मिसालें आपको दी, ये कानून शरीयत नाफिज कर रहे हैं हम, और उसके नाम पर इस्लाम का मजाक उड़ाया जा रहा है पूरी दुनिया। वो औरत जिसके चेहरे से जरा सा नकाब किसी हवा के चलने से और किसी वजह से वो हो गया, आपने गोली से मार दिया। कोई अगर किसी ने कुछ सीडी और कैसेट ले लिया, आपने दुकान चला दिए, तो ये आप कानून शरीयत नाफिज करना चाह रहे हैं या अल्लाह मियां की फोर्स बनकर भेजे गए हैं आप? कोई अथॉरिटी किसने दे दी नफाज शरीयत के? और गलत इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं कि जो चोरी कर ले इस्लाम में तो उसका हाथ काट लिया जाए। आपको मालूम है इस्लाम में चोरी करने के बाद जो हाथ काटने का हुक्म है वो आप काट सकते हैं, उसके लिए 9 शर्तें हैं, आप उलमा से दरियात कीजिए। चोरी हो गई और काट लिया हाथ, इस्लाम दीन मजहब ये दीन फितरत है, ये मजाक और खेल और तमाशा नहीं है। औरत क्यों बाहर निकल जाएगी? भाई आप अल्लाह मियां की पुलिस नहीं है भाई, अगर नकाब में औरत निकल रही है तो अलाउड है। और एक जुमला बड़ा फितरी कहना चाह रहा हूं अगर आप मेरे साथ हैं, कि इस्लाम ने औरत को पर्दा दिया ही इसलिए है कि वो घर से बाहर निकले। नहीं नहीं, मेरी बात ना पहुंच सकी अब तक, मैं क्या कह गया? वरना घर के चार दीवारी के अंदर औरत नकाब पहन के थोड़ी होती है, वहां जब घर के अंदर है चार दीवारी में। इस्लाम ने तो औरतों को घर के अंदर गोड़ के रख दिया, गोड़ गोड़ के नहीं रखा। जब पर्दा दिया है तो पर्दे का कंसेप्ट ही है कि वो बाहर निकले, जब हिजाब करे, है ना? और इसीलिए वो रसूलुल्लाह जिनके नकलो हरकत शरीयत के कानून मुरतब करते थे, एक मौके पर अपनी पाक तीनत बेटी को पर्दे के साथ बाहर लेके भी आए ताकि जवाज बन जाए कि जरूरत पड़ जाए तो औरतें घर से बाहर निकल सकती है आलम हिजाब में। मगर आपने हिजाब को वो पहाड़ बना दिया कि दूसरे लोग मजाक उड़ाने लगे, कहने लगे इस्लाम में तो मर्दों का मजहब है। आप जहां हैं वहां भी यह बात आती है, इस्लाम मर्दों का मजहब है, औरतों को क्या हक दिया? भाई इस्लाम कुरान वाला है, मुसलमान वाला नहीं है। हाय मेरे सरकार, मैं कैसे बातें आप तक पहुंचा दूं? अगर इस्लाम मर्दों का मजहब होता, आप इस यकीन कीजिए, इस्लाम ने तो जितने हकूक औरतों को दिए हैं हमने समझते किसी और रिलीजन ने दिए हो। मगर मौलवी हजरात ने इस दीन का मिस यूज कर दिया कि उन्होंने दीन समझा ही नहीं था, तो समझाते क्या? मसला तो ये है कि कोई चीज आप समझेंगे जब समझाएंगे ना, जब हम खुद ही नहीं समझे। मैं दर्दमंदाना अपील कर रहा हूं मेरे भाई, जहां जहां भी लोग कलमा पढ़ रहे हैं वो अक्लो शऊर पैदा करें। दीन समझने का नाम है, इस्लाम समझने का नाम है। खाली कुरान पढ़ लेने से दीन का मसला हल नहीं होता।
हम हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, 50 ऐसे हिंदू को भी दिखा दूंगा जो पूरे तौर पर कुरान पढ़ते हैं, वो जो कुरान पढ़ रहे हैं वो जन्नत में चले जाएंगे। कभी आप लोगों ने नौजवानी में अगर फिल्म देखी हो, अब तो जाहिर से कितना देखते होंगे, तो उसमें बहुत सारे ऐसे होते हैं एक्टर जो मुस्लिम रोल करते हैं तो वो नमाज भी पढ़ रहे होते हैं, तो वो जो कुरान पढ़ रहे हैं वो जन्नत में चले जाएंगे। आप बोलिए, नहीं बोलिएगा तो मजलिस नहीं बोलिएगा। जो कुरान पढ़ रहा है मुशरिक है, काफिर है, वो जन्नत में चला जाएगा। यही तो हम बात समझा रहे हैं मेरे भाई कि कुरान पढ़ने वाला जन्नत में नहीं जाता, कुरान समझने वाला जन्नत में जाता है। आपके इस अमल से रद्द अमल क्या निकला कि लोगों ने समझा कि मुसलमान में तो औरतों को कोई हक ही नहीं दिया। आपने फतवा दे दिया कि वो अलम देखा, आपने निकाह टूट गया, लेकिन आपने समझा कि इस फतवे के असरात कितने गलत हो गए, या खिलाफ कुरान फतवा हो गया। उलमाए कराम की मौजूदगी में पढ़ रहा हूं और साहिबान फिक्र हमारे सामने बैठे हैं, कुरान में साफ साफ ऐलान है कि एक आदमी के गुनाह का बोझ दूसरा आदमी नहीं उठा सकता। अरे काश मेरी बात आप समझे मेरे सरकार, में क्या कह रहा हूं, यह बात है ना, एक आदमी के गुनाह का बोझ, ये मासूम में जितने लोग बैठे हैं, मालूम हुआ कि चोरी हमने की थी, पुलिस ने आके सबको पकड़ लिया कि वो तुम्हारा मौलवी था, उसने चोरी की थी, तुम अरे ये कौन बात हुई भाई। या मसलन आपने कोई गलती की, हथकड़ी हमको पहनाई जा रही है, ऐसा होता है। जब दुनिया के कानून में ऐसा नहीं है कि गलती ये करे और सजा ये पाए, तो वो अल्लाह जिसकी जात है कि वो आदिल है, उसके ऐसा हो सकता है? कुरान में ऐलान है ना, आप समझे मैं क्या कहना चाह रहा हूं, एक आदमी कि गुनाह का बोझ दूसरा नहीं उठाएगा। तो जो आपने फतवा दे दिया कि अलम देखने से निकाह टूट जाता है, उस दुलदुल देखने से निकाह टूट जाता है, ये खिलाफ कुरान इसलिए हुआ कि निकाह अगर टूटता होता तो आपका टूटा होता, आप जहन्नम में गए होते, वो आपकी बीवी जो घर में बैठी है वो तो अलम देखने आई नहीं थी, तो उसको ही जुर्म की सजा कैसे मिल गई आपकी वजह से? देखा आपने, सलावात भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद। अरे आपने गौर किया, खिलाफ कुरान हो गया ना। इन लोगों ने जिन्होंने दीन नहीं समझा, उन्होंने ऐसा मस्क कर दिया कि आज मुस्लिम वर्ल्ड में हमारी थोड़ी थोड़ी हो रही है और लोग हमको देख के घबरा रहे हैं, और हमारी हरकतें भी कुछ ऐसी हैं मेरे भाई कि हम सीधे सीधे ये कह देते हैं कि उन्होंने शादी से रच दी और उनका प्लान था ऐसा कि हम ऐसे हो गए वैसे, कर सब आप ही रहे हैं। टीवी पर जो दुनिया में जो तस्वीरें आ रही हैं उसमें दाढ़ियां छलक रही हैं, और दाढ़ियां इतनी बड़ी बड़ी माशाल्लाह से कि पीछे वाले के ट्रैफिक दिखाई ना दे सामने, तो इतनी तुलानी दाढ़ी भी आपके पास, सब कुछ है, तो बदनाम तो हम हो रहे हैं ना, कहीं से कोई गलती हुई हमसे? और वो गलती को अगर सुधार लिया जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, वो उसके सुधारने का एक ही तरीका है कि आदमी गैर मासूम को मादिल न माने, अल्लाह ने जिस मासूम की शक्लों को दिखाया है उनको फॉलो करे, दीन दुनिया में मुसलमानों से जुल्म अलग हो जाएगा और अमन अमान कायम हो जाएगा। जैसे एक बात में कह गया, इसकी वजाहत कर दूं खाली, कि इस्लाम मर्दों का मजहब है, औरतों का मजहब नहीं है, ये लोगों ने ताने दिए हमको और हर जगह से आवाज है। हमारे मजहब के कानून की किताब का नाम है कुरान। मैं कुरान के एक इशारे आपको दे रहा हूं, अगर इस्लाम फकत मर्दों का मजहब होता तो फिरौन की मजम्मत जहां कर रहा था वहां आसिया की मदा ना करता। क्या सुना आपने, कुरान मर्द और औरत का मजहब नहीं है, कुरान मजहब हक है। मर्दों को हक दिया है, औरतों को नहीं दिया, ये कैसे समझ लिया आपने? देखिए कुरान ने जहां मर्द है फिरौन उसकी मजम्मत की, और औरत है आसिया, अगर किरदार अच्छा है तो मदा कर दी। और यही नहीं, आप मर्द औरत की बात कर रहे, इस्लाम में तो रिलेशन का भी ख्याल नहीं रखा गया। अबू लहब मर्द है, उम्मे जमील उसकी बीवी, वो औरत है, लेकिन जब कुरान फिटकार दे सलावात पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद, अच्छा मेरे भाई अगर ये कोई तरकीब हो आपके यहां कि इंटरनेट पर सलावात की आवाज ना जाए तो वो कर लीजिए, वरना ये जो इतनी हल्की सलावात आती है इसे बदनामी होगी।
नहीं, वो इसलिए कह रहा था कि इसमें लोग कहेंगे क्या हो रहा है, ये चार आदमी मजलिस पढ़ रहे हैं क्या, या क्या मामला है, या थका थकाया मजमा आया है, बिल्कुल भूखा है, फाके से है, क्या मामला है सर? मेरे सरकार, मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा था, अबू लहब और उसकी बीवी दोनों की मजम्मत की। रसूल का दुश्मन था अबू लहब, रास्ते पर कांटा बोती थी उसकी सोजा, कुरान ने दोनों में से किसी को नहीं छोड़ा। बता दिया ना कि अगर दुश्मनी मोहम्मद में आए तो चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, यानी बता दिया अल्लाह ने कि हम मासूम के किसी दुश्मन को माफ नहीं करेंगे, चाहे मर्दाने में पाया जाए चाहे जनाने में पाया जाए। देखिए, जो मैंने कहा वो तो मैंने कह दिया, जो आप समझे वो आप समझे, है ना। इस्लाम में मासूम के दुश्मन को अल्लाह माफ नहीं करेगा, चाहे मर्दाने में पाया जाए चाहे। तो आप देखिए, अगर इस्लाम फकत मर्दों का मजहब होता तो फिरौन की मजम्मत तो ना होती। नहीं, आसिया की मदा हो रही है, फिरौन की मजम्मत हो रही है। फिरौन पर लानत है और आसिया की तारीफ है, इसलिए कि साहिब किरदार बीवी है जो काफिर के यहां रह के भी अल्लाह वाली है। ये सब अल्लाह ने मॉडल दिए हैं दुनिया के लिए वास्ते नमूना, कि तुम किसी मुल्क में किसी शहर में किसी इतराक में रह के ये शिकवा ना करना, हमारा माहौल ऐसा था। अब जैसा भी माहौल हो, फिरौन से तो बदतर ना होगा, हम वहां से आसिया निकाल लेते हैं। असल में होता है कुर्बतन इलल्लाह, है ना। अच्छा, उसके बाद फिर देखिए, अल्लाह ने अपने दो बंदे उनकी तारीफ की, जनाबे नूह की और जनाबे लूत की। नबी थे, मासूम थे, अल्लाह उनकी तारीफ कर रहा है, मगर उनकी बीवी राय हक पर नहीं है, कुरान उनकी मजम्मत कर रहा है। ज़ौजाए नूह की भी मजम्मत और ज़ौजाए लूत की भी। इसलिए कुरान बता दिया कि देखो, एक बात यह भी समझ लो कि नहीं है कि हम मर्द और औरत में कोई डिवीजन कर रहे हैं। हद यह है कि नबी की ज़ौजा है नूह की बीवी, नबी की ज़ौजा लूत की बीवी, नबी की ज़ौजा, लेकिन अगर वो हक पर नहीं है तो हम उसकी मजम्मत करके बताते हैं कि दीन इस्लाम अहलियत का मजहब है, ज़ौजियत का मजहब नहीं है। एक दुरूद पढ़ रहे मोहम्मद और आले मोहम्मद। अच्छा, वहां पर एक बात, पैगाम ही की सूरत तो मैं मुकम्मल पैगाम दूंगा, पैगाम की सूरत एक बात कह दू। नूह नबी है, लूत नबी है, दोनों की ज़ौजा इमरातन नूहिन व इमरातन लूतिन काना तहदा, पूरे कुरान में आए थे वो देख लिया, दोनों हमारे नेक बंदों के साथ थी मगर दोनों ने गलती की। अच्छा, समझिए इस्लाम कितना प्यारा मजहब है। जितने हजरात इस मजलिस में बैठे हैं, उलमाए कराम के साथ साथ मोमिनीन कराम सब साहिब मुतालिया है, सब पर निगाह, मैं बरसों से आ रहा हूं तो मुझे सब आप तमाम हजरात का अंदाजा है कितने लोग गहरे हैं। नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ किया, तूफान नूह आया, उसमें कुछ हुआ वो सब आपके जहन में है, लेकिन एक टुकड़ा आपके कान में आया होगा कि नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को, डूबते हुए बेटे को बार बार पुकारा। भाई जरा बोलिए, सही पढ़ा हूं? पुकारा बेटा को। कोई रवायत आपने बोसीदा सुनी कि बीवी को भी एक मरतबा पुकारा, डूबी तो वो भी। रहवार अक्ल बढ़ाएं आप। आखिर वो नूह की ज़ौजा है, वो नूह का बेटा है, नूह बेटा को पुकार रहे हैं। कुरान ने भी रिकॉर्ड किया, रवायत में भी है, हिस्ट्री और तारीख में भी है, एक मरतबा बीवी को नहीं पुकारा, न किसी हिस्ट्री में है, न कुरान में है, न रवायत में है कि बीवी को भी कहा परवरदिगार अल्लाह इसको बचा ले, भला हमारी बीवी है। ये नूह, आप तो नबी हैं, तवज्जो चाह रहा हूं मेरे भाई, बेटा भी बहकावा है, बीवी भी गुमराह है, तो जब आप मौका दे रहे हैं तो बेटे को जहां बुलाया एक मरतबा बीवी को भी बुला लेते। नूह आवाज देंगे, दोनों की हिस्ट्री जरा पढ़ ले, खुद अंदाजा हो जाएगा इसलिए कि मैंने बीवी को क्यों नहीं पुकारा, बेटे को क्यों आवाज दी। बेटा भी मुजरिम था, खता उसने भी की, गलती उसने भी की, बहका वो भी था, बीवी ने भी गलती की, गुमराह वो भी थी, बहकी वो भी थी, मगर बेटे का किरदार यह है कि वो बहका हुआ था इस मां की वजह से। और बीवी जो थी, जब मैं कश्ती बना रहा था
तो सड़क के किनारे बैठ के चलते हुए राहगीर को कहती थी कि जरा देखो तेज धूप निकली हुई है, धूल उड़ रही है, कहां से आएगा बादल, कहां से गरजेंगे बादल, कहां से होगी बारिश, ये कश्ती कहां चलेगी इनका। अरे दिमागी वो। अब अल्लाह ने ये नजारा दिखाया कि नूह ने अपने बेटा को तो पुकारा, बीवी को आवाज नहीं दी। मेरे महबूब जब दोनों गुमराह है, तवज्जो चाह रहा हूं मेरे भाई, हो सकता है एक नतीजा दे दूं, जब दोनों गुमराह है मेरे महबूब, तो एक गुमराह को तू मौका दे रहा है और जो दूसरी गुमराह औरत है उसको पुकार भी नहीं रहा है, तो अल्लाह आवाज देगा। तुमने दोनों के गुनाह का मेयार नहीं देखा। नूह का बेटा फकत बहका था, नूह की बीवी बहकी भी थी बहकाती भी थी। हमारे इस्लाम का उसूल यह है कि जो खुद बहका हो हम उसको माफी का मौका देते हैं, लेकिन जो मुआशरे को बहकाए हम उसको मौका भी नहीं देते। सलावत भेज दीजिए मोहम्मद और आले मोहम्मद। थोड़ी हिस्ट्री पढ़ो ना, देखिए आप यही जहन रख के सुनिए, इधर उधर जहन ना ले जाइए आप, है ना। नूह की बीवी बहकी थी लेकिन मौका नहीं मिला, बेटे को मौका दिया और आने दरगाह हुआ, नहीं आया तो गया, जहां जाना था वो चला गया, पहाड़ बजा के भी ना बच पाया। अरे बड़े बड़े पहाड़ का सहारा लेके ना बच पाए तो ये अकेला क्या करता, ये भी डूबा। तो मेरे सरकार, और फिर वैसे ही लूत, इनकी सौजा ये भी अजाब के लपेटे में आ गई। हम क्या बताया, कुरान है, नबी की बीवी है, अजाब से वो भी ना बच पाई, ये लूत भी नबी है, इनकी बीवी ये भी अजाब से ना बच पाई, इसलिए इनकी कौम एक बिल्कुल अननेचुरल ऑफेंस में मुब्तला हो गई थी। अल्लाह ने इसको सजा दी और अजाब नाजिल किया इस पर। कससुल अंबिया के जुमले हैं कि जिब्रील ने हाथ पर तबके जमीन को उठा के औंधे मुंह उलट दिया, पूरी जमीन पलट दी गई कौम लूत की। और हुक्म यह था कि नबी जो तुम अपने और अपने काफिले को लेकर निकलो तो सबको यह कहना कि जब अजाब उधर नाजिल हो तो मुड़ के पीछे देखे नहीं। लेकिन जब अजाब नाजिल हुआ और जालिमों के कराहने और चीखने की आवाज आई तो लूत की बीवी ने पलट के देखा, हाय हाय हमारी कौम, गर्दिश आजाब ने उसको भी खींच लिया। मतलब कुरान ने और अल्लाह ने एक मेयार बनाया कि देखो जो जालिम पर अफसोस भी करता है अजाब से वो बच नहीं पाता। इस्लाम उस हसीन मजहब का नाम है जहां जर्रा बराबर भी जुल्म को एप्रिशिएट नहीं किया गया है। तो आलम इस्लाम से मेरी गुजारिश यह है कि मेरे भाइयों जुल्म से दूर हो जाओ, यही दीन है। क्या कह रहा हूं मैं, क्या कैसे आपको समझाऊं। और मैं अपने भाइयों से भी कह रहा हूं, मेरे जो मुझसे छोटे भाई हैं, मेरे भाई देखिए वैसे तो गुनाह भी ना कीजिए आप, खुदा ना करे, मैं कह नहीं रहा किसी को गुनाह ना कीजिए, मगर कुछ गुनाह ऐसे हैं हो सकता है कि उसकी सजा आपको यहां ना मिले वहां मिले, लेकिन जुल्म वो गुनाह अजीम है जिसकी सजा यहां भी मिलेगी, ये घबराइएगा नहीं। इसलिए कि अल्लाह को जुल्म कतई पसंद नहीं है। जब नबी की ज़ौजा को नहीं छोड़ा और सुबह कयामत तक के लिए जिक्र रख के कुरान में एक मेयार बना दिया कि नबी की ज़ौजा होना न कोई फख्र की बात है न कोई गुरूर का मौका है, असल है ईमान और अमले साले। इसलिए कि अज़वाज नबी में रह के जब नूह और लूत की ज़ौजा अज़ाब से न बच पाई, उसके बाद के जुमले तो मुझे कहने नहीं है। गौर फरमाया आपने। और अब यहां पर जरा एक मिनट का ब्रेक है कि जिब्रील ने जमीन को उठा के हाथ पर अंधे मुंह उलट दिया, कितनी ताकत थी जिब्रील में। ऐसे ही सुनिएगा, तबके जमीन उठाया ताकि पलट दिया। एक साहब है इसी अमेरिका की बात है, उनके लिए तैयारी करके जा रहा हूं, वो पूरी मजलिस पढ़ूंगा। वो कह रहे हैं कि दरवाजा खैबर 4 किलोग्राम का था। क्या अदावत है आपको मौला अली से, इतना भी नहीं सोचा कि दरवाजा खैबर ये किसी मुर्गी के दरबे का दरवाजा नहीं था, ये फौत का दरवाजा है।
हमारे यहां मुर्गी के दरबे का दरवाजा भी 4 किलो का नहीं होता, उससे ज्यादा का होता है। कैसे उठा लिया अली ने, वो तो मामूली दरवाजा था, ताकत कहां से आएगी कि दरवाजे। अरे ये नहीं, आप अपने लिहाज से सोच रहे हैं मासूम को, यही खता है। मासूम के लिहाज में अपनी सोच को ढाल देने का नाम दीन है। अपनी अकलों की बुनियाद पर मासूम को ले आने का नाम दीन नहीं है, कुफर है। अभी आपने देखा कि जिब्रील अमीन ने तबके जमीन को उठा के औंधे मुंह पलट दिया, तो जिब्रील में इतनी ताकत है। तो आप सोचे ना कि जब शागिर्द इतना पावरफुल है तो उस्ताद कितना पावरफुल होगा। सलावत भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद। अब वो 4 मिसरे मौलाना देखिए साहब याद आ गए हमारे नजर भाई। देखिए वो हातिम से मौला अली की कुछ बात करते थे ना, जो मौलाना डाटा भी है कि हमारा मुकाबला हातिम वातिम से ना किया करो, हमारी सखावत का मुतहर्रिक अल्लाह होता है और हातिम की सखावत का मुतहर्रिक ये होता है कि वो पहचाना जाए कि हम सखी हैं। दोनों में बड़ा फर्क है। तो 4 मिसरे हाजिर कर रहा हूं कि यहां दौलत ही दौलत है, यहां जन्नत ही जन्नत है, यहां दौलत ही दौलत है, यहां जन्नत ही जन्नत है। कहां हातिम का दरवाजा, कहां हैदर का दरवाजा। यहां दौलत ही दौलत है, यहां जन्नत ही जन्नत है। कहां हातिम का दरवाजा, कहां हैदर का दरवाजा। और ये शेर सुनिए कि जो सूरज को पलट सकता है वो इस पर भी कादिर है, उठाकर आसमां पर फेंक दे खैबर का दरवाजा। सलावत भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद। सरकार ये आप समझ रहे हैं, दर्दमंदाना अपील ये है कि दुनिया से जुल्म का खात्मा हो जाए और अमन अमान हो जाए, सारे मुसलमान और जितने लोग हैं भाई भाई हो गए मुसलमान। जो देखिए मुसलमान का मतलब समझते हैं आप, काफिर को भी मारने का हुक्म नहीं है। तो काफिर है रहा करे, मुशरिक है रहा करे, गलत है वो एक अलग बात है, लेकिन आप उसको कत्ल कर दें अलाउड नहीं है इस्लाम में। इस्लाम कितना प्यारा मजहब है, ये मार काट की वजह से, ये दंगे फसाद और दहशतगर्दी की वजह से हमारी शक्लें बदनाम हो रही हैं, बर्बाद हो रही हैं। लेकिन इस्लाम का वो हुकूक बताइए कि इस्लाम में मोहम्मद में एक चींटी के जान की भी अजमत है। हद ये है कि आप उलमाए कराम से दरियाफ्त कर लें, इस्लाम में मोहम्मद का एक टुकड़ा आपको सुना रहा हूं कि मसलन आप मासूम अजा खाने से बाहर निकले और गाड़ी जहां पार्क की है आप वहां तक जाते जाते रास्ते में जो आपको कुछ फूल वूल के पेड़ मिल गए तो तफरीहन उठा के आप उसके एक पत्ते को तोड़ के मसल दें, इस्लाम में यह भी गुनाह है। इसलिए कि वो पत्ते के जिनके पीने से आपको कुछ फायदा होना है या जिनके रगड़ने से या कुछ मेहनत, उसको आप मसल सकते हैं या उसके अर्क निकाल सकते हैं दवा के तौर पर या जरूरत के तौर पर। बिला जरूरत तफरीहन आप एक पत्ते को मसल नहीं सकते, पत्ते को तोड़ के जाया नहीं कर सकते, इसलिए कि आपने उस पत्ते को नहीं तोड़ा, कायनात का हर जर्रा जर्रा तस्बीह इलाही में मशगूल है, आपने उसको जिक्र इलाही से रोक दिया। आप अंदाजा लगाएं कि जिस इस्लाम में मेरे भाई कितना दर्दमंदाना अपील कर रहा हूं, हाथों को जोड़ के चुमकार के आलम इस्लाम से अपील कर रहा हूं मेरे भाई कि जिस इस्लाम में एक बेजान दरख्त की पत्ती को बेजरूरत मसलना जायज नहीं है, वहां मुसलमान मुसलमान का जान ले ले, एक आदमी आदमी का जान ले ले, ये इस्लाम में कब अलाउड हो सकता है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद। मगर उसके बाद भी दरिंदगी आ गई तो इसका मतलब ये जो दरिंदगी आई है और उसको इस्लाम का कलर दिया जा रहा है, इसका मतलब ये है कि किसी दरिंदे से वाबस्तगी हो गई है, हम उसको मजहबी फरीजा अंजाम दे रहे हैं। हम उनको वो हूरों के चक्कर में दुनिया ना बर्बाद कर दीजिए, आप दीन तो गया ही गया,
वो ये कर लेंगे तो वो हूरे मिल जाएंगी आपको, इतने जूते पड़ेंगे कि हूरों की ख्वाब भूल जाइएगा आप। किसी बेगुनाहों पर गोली चला देना या हंगामा कर देना, हमारे यहाँ बिला यानी क्या बताऊं, गाली तक नहीं दे सकते आप दूसरे को, आप अजियत नहीं दे सकते। सरकार दो आलम खत्मुल मर्तबत पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं, सुने हजरत, और ये टुकड़े मैं बच्चों के लिए सुना रहा हूं। हुजूर बैठे हैं, तौहीद की शमा रोशन है, परवाने बैठे हैं, हुजूर गुफ्तगू कर रहे हैं, जैसे आप सब लोग बैठे हैं वैसे ही हुजूर के पास बस में लोग बैठे हैं, लेकिन जो हुजूर के दरमियान बैठे हैं उनकी खास क्वालिटी यह है कि वो मुस्लिम भी हैं और सहाबी भी हैं। उनकी अहमियत जरा सा ये हो जाती है हालत ईमान में, वो रसूल को देख रहे हैं, किसी बीच में रसूलुल्लाह के एक सहाबी हैं इब्ने उम्मे मक्तूम, ये दोनों अक्सर नाबीना है, ये बड़े शरीफ लोग हैं और इनका खानदान बड़ा इज्जतदार कहलाता था, मगर गरीब थे, इब्ने उम्मे मक्तूम गरीब थे, और मगर इसके बाद रसूल की सोहबत में आकर और यहाँ रहे, तो फिर इनकी फैमिली भी बहुत, इनके बेटा है अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम, उन्होंने दूसरे खिलाफत के दौर में जब वो जख्मी हो गए तो 3 दिन तक नमाज पढ़ाई, ये सब एजाज दिया गया इस घराने को। तो इब्ने उम्मे मक्तूम रसूलुल्लाह के वो सहाबी जो दोनों आँख से नाबीना है, वो हुजूर के बयान में तशरीफ लाए, जो खुतबा दे रहे थे, हुजूर समझा रहे थे दीन की बातें, उसमें वो आ गए, उनको तो पूरे तौर पर दिखाई देता नहीं था, मगर सहारा लेके वहां पर बैठ गए जहां पर शहर के एक नामवर दौलतमंद बैठे थे, और वो नाम मैं इसलिए नहीं ले सकता कि मैं वजू नहीं बिगाड़ सकता, और अब लेने की भी जरूरत नहीं। इसीलिए तो मैं कभी कभी मिंबर से भी कहता हूं, अल्लाह सलामत रखे हुसैन के आजादारों को, कि ये बज में आने वाला जाहिल से जाहिल अंगूठा लगाने वाला भी जहनी एतबार से एजुकेटेड होता है। सलावत भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद, आप समझ गए। देखिए इस्लाम के हुकूक समझा रहा हूं, असल इस्लाम के जो वैल्यूज है, जो इस्लाम की कदर है, इब्ने उम्मे मक्तूम आए और वहां बैठे जहां रईस शहर, और जिनके नाम ही के साथ लगा हुआ है कि दौलतमंद है, आप उसका अरबी में एक लफ्ज है वो उसके साथ पुकारे जाते हैं, वहां जैसे ही आके बैठे वो इब्ने उम्मे मक्तूम, जाहिर सी बात है कि गरीब थे वो, जरा माली एतबार से वो बहुत अच्छे नहीं थे, तो कपड़ा वपड़ा भी जरा जो पहने हुए थे वो जरा बहुत अच्छा नहीं था, जो सब लोग जैसे आप लोग क्या है ना, ब्लू कॉलर और व्हाइट कॉलर कुछ ऐसा रहा होगा। तो एक साथ जो वहां पर बैठे थे दौलतमंद सरमायादार, उन्होंने जल्दी से अपनी आबा कपड़ा को समेटा और जरा सा एक इंच एक फिट पीछे खिसक गए, मिंबर से रसूलुल्लाह ने देख लिया। मेरे दोस्तों, अगर मुसलमान हैं हम तो वही कहेंगे ना, करेंगे ना जो रसूलुल्लाह की सुन्नत है। रसूलुल्लाह ने अपना खुतबा रोक दिया और एक मरतबा कहा है, फला इब्ने फला, ये जो तुमने हरकत की, तुम क्या सोच रहे थे कि इनका कपड़ा अगर तुम्हारे कपड़े सर जाएगा तो इनकी गुर्बत तुम्हारे यहां जाएगी या तुम्हारी दौलत वहां चली जाती। तुमको मालूम है तुम्हारे इस अमल से हमारा भी दिल दुखा और हमारा अल्लाह भी नाराज हो गया, इसलिए कि अखुल्लाका फिद्दीन, दीन में जो मुसलमान है वो सब भाई है, तो तुमने भाई भाई में डिवीजन को पैदा कर दिया, ये नफरत इफ्तराक को पैदा कर दिया, तुम्हारे इस अमल से अल्लाह भी नाराज हुआ और मैं भी नाराज हूं। जैसे ही इन्होंने कहा कि अल्लाह भी नाराज है, तो वो खड़े हो गए और उन्होंने हाथों को जोड़ के कहा, अल्लाह के रसूल, तो अब तो अभी तौबा कर लूं तो ज्यादा अच्छा है, कोई तरकीब बताइए। तो अल्लाह के रसूल ने कहा, नहीं कोई बात नहीं है, तरकीब उसकी ये है कि तुम उनको कहो कि वो माफ कर दे, उनका कहीं दिल ना दुख गया हो। वो जल्दी से बैठे, उन्होंने हाथ को जोड़ के कहा, इब्ने उम्मे मक्तूम, हमारे इस अमल से हो सकता है कि तुम्हारा दिल दुख गया हो, इसलिए अल्लाह का रसूल जब नाराज हो गया तो देखो अगर तुम्हारा दिल दुख गया है तो मैं तुमसे माफी मांग रहा हूं, लिल्लाह अल्लाह के वास्ते और रसूल के वास्ते हमको तुम माफ कर दो। इब्ने उम्मे मक्तूम ने हाथ बढ़ाया, उनके हाथ में हाथ रखा, कहा, नहीं मैंने आपको माफ किया, मेरे अल्लाह ने माफ किया, मैं राजी हूं बिल्कुल आपसे। जब उन्होंने माफ कर दिया तो उन्होंने जेब से थैली निकाली, इस्लाम की हिस्ट्री पढ़ रहा हूं सुनिए, और उसमें कुछ सिक्के थे, उन्होंने कहा, ये हमारी तरफ से तुम ये दौलत रख लो, तुम्हारी इस करम फरमाई के बदले में हम तुमको दे रहे हैं। तो उन्होंने वैसे ही हाथ से उनकी वो थैली जो मोहर की हुई थी, उन्होंने कहा, नहीं इसको आप रख ले, हमने माफ कर दिया, लेकिन हमको इसकी फिलहाल कोई जरूरत नहीं है।
तो उन्होंने कहा इब्ने मखदूम तुम्हारी इकोनॉमिकल कंडीशन से सब वाकिफ है, मैं भी जानता हूं कि तुम गरीब भी हो, ये रख लो तुम्हारी माली हालत भी अच्छी हो जाएगी और हमारा तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, इसलिए कि इस दौलत से हमारी सेहत पर कोई असर ना पड़ेगा बल्कि हमारे लिए खुशी होगी कि तुम इसको रख लो, तुम्हारे माली माल में भी इजाफा होगा। तो उन्होंने कहा नहीं माफ कीजिएगा, देखिए आप ये देखे मुझे मजबूर ना कीजिए, मैं नहीं लूंगा। मेरे सरकार जुमला सुनिए आप, तो जब ये दे रहे थे वो ले नहीं रहे थे तो बीच में रसूलुल्लाह पड़े। इब्ने उम्मे मखदूम ये दौलतमंद है, इनका पैसे बहुत है, तुम गरीब भी हो और तुम जबरदस्ती भी नहीं कर रहे हो, सुनिए इस्लामिक टर्मिनोलॉजी है क्या, तुम जबरदस्ती भी नहीं कर रहे हो, तुम मांग भी नहीं रहे हो, जब अपने राजी खुशी से ये दे रहे हैं तो तुमको ले लेने में क्या एतराज है। तो इब्ने उम्मे मखदूम का जवाब है अल्लाह के रसूल हमको दौलत की जरूरत भी है, ये दे भी रहे खुशी से, मैं ले भी लूं, मगर ले इसलिए नहीं रहा हूं कि इनकी अभी थोड़ी देर पहले हरकत मैंने देखी थी तो मुझे डर लगता है कि कहीं इनकी दौलत के साथ इनकी ज़हनियत ना आ जाए। क्या समझे आप मेरे सरकार, गुफ्तगू का नतीजा ये निकला कि इस्लाम दौलत जमा करने का भी दुश्मन नहीं है मगर सरमायादारी की जो ज़हनियत आ जाती है इस्लाम में वो भी अलाउड नहीं है। सलावत भेजे मोहम्मद और आले मोहम्मद, सोचिए आप इतना खूबसूरत दीन किस भेड़ियों के हाथ में आके। देखिए एक बात है कि जानवरों के बच्चों पर तजुर्बा हुआ आदमियों के दरमियान रख के जो स्कॉलर है साइंटिस्ट बहुत से लोगों ने किया है, तो जानवर में पूरी आदमियत तो नहीं आई मगर आदमी वाली बूभास आने लगी। और एक आदमी के बच्चे को भेड़ियों के साथ रख दिया उसके अंदर पूरी जानवर की कैफियत आ गई, इसलिए कि उसको एक भेड़िए के हवाले कर दिया गया था तो अब वो गोश्त ही खाने लगा, वो हाथी पांव नोचने लगा, वो पानी भी आदमी की तरह नहीं, हालांकि 100% आदमी का बच्चा है मगर उसमें ये खसलत कैसे आ गई, इसलिए आ गई कि बचपने में वो भेड़िए के साथ हो गया। तो जरा आप भी पता लगाइए कि कहीं तारीख इस्लाम का बचपना तो नहीं था कि किसी जिगर खारा ने इसको उठा लिया हो। और जैसे जनाबे हमजा के जनाजे के साथ हुआ, नाक और कान काटे गए, कलेजा फाड़ा गया और उसे कलेजे निकाल के किसी औरत ने जिसका नाम हिंदा है उसे चबाने की कोशिश की, यही दरिंदगी तो नहीं आ गई हम तक मेरे दोस्तों। ये इस्लाम हिंदा के कैरेक्टर वाला नहीं है, मोहम्मद मुस्तफा रहमतुल्लिल आलमीन के कैरेक्टर वाला है। अब मुसलमान को यह तय करना है कि हमको रसूल की सीरत पर चलना है या हिंदे जिगर खारा की सीरत पर चलना है। हम तो दोनों नमूने आपको समझा रहे हैं और निहायत ही प्यार से और निहायत ही मोहब्बत से और अपील और गुजारिश, मगर वही फर्श अज़ाए हुसैन के सहारे, इसलिए कि यह वो जगह है जहां बैठने ही से जुल्म से नफरत होने लगती है। इसलिए कि मजलिस ताजियत भी है, मजलिस कैंडुलेंस भी है, मजलिस इबादत भी है, मजलिस इजाफा इल्म का सबब भी है और साथ साथ मजलिस के एक फायदे ये भी हैं कि आदमी जब मजलिस में आता है तो उसके अंदर मजलूम की मोहब्बत के सबब जुल्म से जो नफरत होती है तो मजलिस इबादत के साथ साथ जुल्म के खिलाफ एक मुसलसल सदाए एहतजाज है जिसको मजलिस हुसैन कहते हैं। इसलिए कि यहां मजलूमों का जिक्र होता है और बीच में जालिमों का भी जिक्र हो जाता है। जब जालिमों का जिक्र होता है तो अब दुनिया में यह बात जाती है कि कुछ लोग ऐसे भी थे कि जिन्होंने यह जुल्म किया, किसी आलिम किसी मजहब के आलिम से 73 फिरके आप मुझे कहिए कि वो शरीयत में लाके हमको दिखा दे कि हमारे इस्लाम में काफिर जो जंग में मारा गया हो इस्लाम के खिलाफ उसके लाश की भी बेहुरमती की अगर इस्लाम इजाजत देता हो तो आप मुझे दिखा दीजिए, दुनिया का कोई आदमी दिखा दे जो इस्लाम के खिलाफ रसूलुल्लाह को कत्ल करने आया है, अल्लाह के खिलाफ आया है और वो मारा गया लेकिन उसके लाश की भी तौहीन करने की इजाजत इस्लाम नहीं देता। तो इस्लाम
जो काफिरों के लाश और काफिरों की मैयत की भी तौहीन बर्दाश्त न करता हो, मुसलमान अगर अपने भाई के जनाजे की तौहीन करे, इसका मतलब यह है कि कोई तारीख आपने ऐसी गलत लोगों से ले ली कि जिनका शौक ही था जनाजे की बेहरमती करना। दादी ने ओहद में किया था, पोता ने करबला में वो हरकतें दिखाई। मेरे दोस्तों, नबी के नवासे का जनाजा हम तारीख इस्लाम पढ़ें, आप मुसलमानों के लिए डूब मरने का मौका है कि जिसके लिए जन्नत से लिबास आया था वो कह रहा है कि बहन पुराने लिबास ला दीजिए। ये अपना रसूलुल्लाह, ये पुराने लिबास क्या करेंगे आप? तारीख में वो जवाब है कि हुसैन ये कह रहे हैं कि पुराने लिबास इसलिए ज़ेब-ए-तन करूंगा कि हो सकता है कि उम्मत इसको बिल्कुल कम कीमत समझ के छोड़ दे ताकि हमारे जनाजे से मैयत से कपड़े न उतारे जाएं। यानी आप जरा बताएं, मोहम्मद का नवासा जिसके लिए अल्लाह ने जन्नत से लिबास भेजे हो, उसको यह डर है कि ये दरिंदे हमारी मैयत से कपड़े न उतार ले। अब डर है ये हुआ यही कि कपड़े उतार लिए गए और उस पर घोड़े दौड़ाए गए। ये सब दौड़ाने वाले लोग इंसान थे मेरे भाई। और मक्तल का एक जुमला है कि 12 तंदुरुस्त घोड़े के पांव में ताजा नाल ठोके गए थे कि जिस पर हुसैन के जनाजे पर दौड़ाया जाए। कैसे हम न रोएं और कैसे आंसू रुक जाए कि वो नबी का नवासा जिसके लिए नबी रोजे ईद नाका बने थे, जिसके गुलुए मुबारक को चूमते थे, जिसको कांधे पर उठाते थे, जिसके लिए सजदा तूल दिया, आज बेगोर कफन जमीन गर्व करबला पर उड़िया पड़ा है और घोड़े उस पर दौड़ रहे हैं और एक बहन फरियाद कर रही है हाय भैया। हाँ, आजादाराने मजलूम करबला, आपकी आवाजें बुलंद हुई, दो फिक्रे बसायब की मजलिस तमाम, अल्लाह कोई गम न दे सिवाय गमे इमाम हुसैन के। जरा आप देखें, ज़ैनब ने कैसे बर्दाश्त किया होगा हुसैन के जनाजे पर घोड़े दौड़े। जब सुन के आप इतना बेकरार हो गए और आपकी आंखें नम हो गई, आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए कि हमारे आका की मैयत पर घोड़े दौड़े, जरा ज़ैनब के सबर को सलाम कीजिए, उन्होंने आंखों से देखा है, बहन देख रही है इधर के घोड़े उधर हो रहे। कितनी बेकस थी ज़ैनब, कितना मजलूम था हमारा सैयद सज्जाद। जब ही तो मैं कहता हूं कि जब 11 मुहर्रम को असीर बना के अहले हरम का काफिला कूफा को चला, सुनिएगा हजरत, तो बहन ने फरियाद किया भाई के जनाजे पर, वो सुनिए मजलिस तमाम कर दूं। कहते हैं कि जब काफिला चला तो जालिमों ने अहले हरम के काफिले को उधर से गुजारा जिधर से शोहदा की मैयतें रखी थी। अकबर का जनाजा है, लैला जा रही है, कासिम का लाशा है, उम्मे फरवा साथ है, और नो मोहम्मद का जनाजा है, ज़ैनब साथ है, हुसैन की मैयत पड़ी है, ज़ैनब और सैयद सज्जाद और सकीना साथ साथ है। क्या कैफियत रही होगी? बस नफ्सियाती टुकड़ा सुनिए और आप आंसू रोक न पाइएगा अगर आपने तसव्वुर किया। सैयद सज्जाद जो 24 बरस या 23 बरस का सीने शरीफ है, यानी 24-23 बरस में भरपूर जवानी आती है, जवान बेटा बाप के जनाजे को देख के एक चेहरे का रंग जर्द पड़ गया, कलेजा तंग हो गया, सांस उखड़ने लगी। तजुर्बाकार ज़ैनब ने अपने बेटे की कैफियत पहचान ली, पर्दा ऊंट से अपने को गिराया, दौड़ी भी चली आई उस ऊंट के करीब जिस पर सैयद सज्जाद थे, और एक मर्तबा बेटे के मुंह पर मुंह रख के कहा, सबरन सबरन या बुनैया, ए मेरे लाल सब्र कीजिए, ये आपकी कैफियत क्या हो रही है? ठंडी सांस भर के आपके चौथे इमाम ने कहा, भूभी अम्मा जरा आप इंसाफ करें, जिसका जवान बेटा जिंदा हो उसके बाप का जनाजा इस आलम में हो। ज़ैनब ने बंधे हाथ से मुंह पर तमाचा मारा, ए मेरे लाल सब्र करो, भैया के जनाजे को देखा, ए भैया बहन बड़ी मजबूर है, सर पे लेदा भी नहीं है जो आपके लाशे पर ज़ैनब डाल। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ।
रजन बकजा यही व तस्लीम अल्लाह परवरदिगारा वास्ता है मोहम्मद और आले मोहम्मद के हम सबको नेक और एक बनने की तौफीक अता फरमा परवरदिगारा मोहम्मद और आले मोहम्मद के सदक़े में तुझसे दुआ है जहाँ जहाँ भी मुहिब्बान हैदर कर्रार है उनकी जान माल इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा परवरदिगारा इस दौर पूरा शोब में जिक्र हुसैन अज़ाए हुसैन मजलिस हुसैन की हिफाजत फरमा मेरे अल्लाह तुझे अबुल फजल अब्बास के कटे हुए बाजुओं का वास्ता है उन बाजुओं में ताकत खसूसी अता फरमा जिनसे हुसैन का मातम किया जाता है मेरे अल्लाह तुझे अली अकबर के जख्मी कलेजे का वास्ता है उन सीनों में ताकत अता फरमा जिन पर हुसैन का मातम होता है ये मेरे अल्लाह तुझे रबाब की उजड़ी हुई गोद का वास्ता है उन गोदियों को आबाद रख जिसमें हुसैन के मातमदार अभी पल रहे हैं ए मेरे अल्लाह राहिब को औलाद देने वाले हुसैन का वास्ता उन घरों को चरागे औलाद से मनव्वर फरमा दे जो महरूम बा औलाद है ए मेरे अल्लाह जब तक जिंदा रख मोहब्बत अहले बैत पर दुनिया से उठा तो मोहब्बत अहले बैत पर परवरदिगार आलम हमारे इमाम जमाना के जहूर में ताजील अता फरमा हम सबको इमाम जमाना के आवान अंसार में शुमार कर रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंता समीउल अलीम मातम हुसैन लेगा न जाने कितनी ये करवटे जमाना चाहो हर एक शय को दुनिया ही भूल जाना उजड़ा जो एक दिन में उस घर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना तुमको खुदा दिखाए खुशियों का हर सवेरा किस्मत से जब भी बांधो अपने पिसर का सहरा लैला की हसरतों को अकबर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना आगोश में तुम्हारी मासूम को ही आए और प्यार से कोई माँ झूला उसे झुलाए बानो की हसरतों को असगर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सर पर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सर पर को याद रखना तकदीर से किसी पर आ जाए जब यतीमी फुरखात में बाप की जब मर जाए कोई बाची औलाद वालों मेरी दुख तर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना माँ बेटी को फूफी को जब भी रिदा उड़ाना हम बेकसों को हरगिज दिल से नहीं भूला
मेरी बहन के सर की चादर को याद रखना। ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना, ऐ मोमिनो पयामे सरवर को याद रखना। सल्लल्लाहु अलैहि व अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैकि इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलाम अलैक व अला जद्दिक व अबीक, अस्सलाम अलैक व अला उम्मिक व अखीक, अस्सलाम अलैक व अला मितल मासूमिना मिन वल्दिक व बनीक, अस्सलाम अलैक व अला जमील मुस्तशहिदीन माक व रहमतुल्लाहि व बरकातुह, अस्सलाम अलैक अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीर अल मोमिनीन साहिब अल लिवा सक्का हरम बिल क़िरबा بطل القمی العمید ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم من الضعفاء والفقراء، السلام علیکم شمس الشموس، السلام علیکم انس النفوس، السلام علیکم ایو المدفون بارزتوس، السلام علیکم مغز شیعۃ والزوار فی یوم الجزا، السلام علیکم سلطان العرب والجم، السلام علیکم ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم صاحب الزمان، السلام علیکم خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم امام الانس والجان، السلام علیکم یا مظہر الایمان، السلام علیکم شریک القرآن، جعلنا من اعوانک وانصارک ورحمت اللہ وبرکاتہ.